बहुत ठंडी है बाहर, अभी -13-15 तक है टेम्परेचर, लेकिन फील्स लाइक उससे ज़्यादा है क्योंकि ये वीक बहुत स्नो गिरी और अभी स्नो स्टॉर्म का भी वार्निंग शायद कल के लिए है ना हितेश? लोग भी जाते हैं। हाँ, स्नो स्टॉर्म का कल है वेडनेसडे। हाँ वेडनेसडे। अभी मैं आ गई हूँ घर और हमने लाया है मेथी। आज मैं बनाऊँगी मेथी और अरबी की सब्ज़ी। तो अभी करते हैं मेथी साफ़। और मैंने देखा है कि यहाँ पे फ्रूट्स मुझे 120 के अच्छे लगते हैं। मैंने ये वार्म पानी में थोड़ा सा नमक डाल के ग्रेप्स को भिगा दिया है और देखो कितने बड़े साइज़ के क्रिस्पी है। और लाया है ये प्याज के पत्ते क्योंकि फ्राइड राइस बनाने में ये अच्छा लगता है टेस्ट में। फ्राइड राइस बनाने का मेरा प्लान है क्योंकि मैंने बहुत सारी वेजीज थोड़े थोड़े स्टॉक में फ्रिज में पड़ा है। गाइस अभी हम लोग ऐसे ही वॉक पे निकले हैं और इन लोगों के देखो पूरा फ्रीज हो चुका है पानी क्रिक का, और ये लोग पता नहीं यहाँ बैठ के क्या कर रहे हैं, शायद अपने एग्स को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। पूरा इन लोगों का झुंड, ये लोग ज़्यादातर इधर ही रहते हैं पानी के पास। इतनी ठंडी में भी देखो ये बंदा रनिंग कर रहा है। ऐसे यहाँ पे चाहे कुछ भी हो जाए, जो रनिंग करता है वो करता ही है। ये ऊपर का ओपन पार्किंग लॉट है और ये ग्रीन कलर की जो गाड़ी है ये स्नो निकाल रही है। इतना अच्छा लग रहा है ना, ऐसा लग रहा है इसके नीचे खड़े हो जाओ, वाह क्या फोटो आएगी। ये मतलब ऐसा लग रहा है कोई इफेक्ट देते हैं ना फोटोग्राफी में। सी वाह, बट बीच बीच में जो जम गया है बर्फ, हार्ड हो गया, वो भी लगेगा। या ये जो साइड में जमा कर देते हैं ना, जैसे कि भी रास्ता साफ किया है साइड में पहाड़ बना देते हैं, वो क्या होता है जम जाता है, बहुत हार्ड हो जाता है पत्थर जैसा। इसको बोल रही थी इसके नीचे खड़े होके वीडियो कितनी अच्छी आएगी। एंड लुक, ये पूरा पत्थर जैसा जमा हुआ स्नो था, यही सब फेंका है गाड़ी में। सी ओह माय गॉड, ये देखो आज ना स्नो स्टॉर्म की वार्निंग है लंदन में, और सीरियसली बहुत टाइम से स्नोफॉल हो रहा है। ऑलमोस्ट हो गया है लंच करके एंड वी आर वॉचिंग। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। तो अभी आज है वेडनेसडे 13 फेब और चेक किया स्कूल की छुट्टी है, ऐसा ईमेल आया है स्कूल से। मैंने आपको कल बताया था कि स्नो स्टॉर्म की वार्निंग आई है, तो या कल पूरा दिन बहुत स्नो हुआ है और रोड्स एंड एवरीथिंग में ड्राइव करना इट्स नॉट सेफ़। और रात भर बहुत स्नो हुआ है, तो रात भर स्नो हुआ है तो बहुत कंटिन्यूस स्नो होता है, तो इनके लिए भी क्लीन करना थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसेस है। इसके लिए स्कूल बसेस या आफ्टर स्कूल प्रोग्राम्स, ड्यूरिंग स्कूल जो भी बच्चों को छोड़ने ड्रॉप करने पेरेंट्स आते हैं, तो इट्स नॉट दैट सेफ़। इसीलिए जब बहुत ज़्यादा स्नो स्टॉर्म या ऐसा कुछ एक्सट्रीम वेदर वाली वार्निंग आती है, तो महीने में 1-2 बार कभी कभी स्कूल बंद हो जाता है, छुट्टी मिलती है। लाइक जनवरी में ऐसा एक दिन भी नहीं हुआ था, अभी हुआ है। सो टुडे इज़ 13 फेब और अभी स्कूल की छुट्टी है, तो चहक सो रही है थोड़ा लेट तक। ये मैं अंदर विंडो से, मैंने विंडो ओपन नहीं किया है, मैं ग्लास से दिखा रही हूँ इसलिए इतना क्लियर नहीं दिख रहा होगा। सो बहुत स्नो हुआ है। मैंने बेडरूम की विंडो से देखा था, पार्किंग में जितनी भी गाड़ियाँ हैं वो फुल्ली कवर्ड है स्नो से, तो देख के पता चल रहा है कि बहुत स्नो गिरा है। लिटरली गाड़ियाँ ढक चुकी है, अंदर कौन से कलर की कार है वो भी पता नहीं चल रही, तो बहुत ज़्यादा स्नो हुआ है। और आज चहक की फ्रेंड आने वाली है, मैंने अभी जस्ट मैसेज देखा कि उसकी मम्मी बोल रही है या तो आप आ जाओ या तो हम आते हैं, क्योंकि विंटर्स में इंडोर गेम्स खेलने में मज़ा आता है एंड बाहर जा नहीं सकते हैं, तो इसीलिए आज चहक आया, उसकी फ्रेंड आ रही है। मैंने कहा आप आ जाओ, तो या बाद में मैं बच्चों के लिए मैं भी कुछ बनाऊंगी, बट अभी फ़िलहाल मैंने डो बना के रखा था मेथी का। मेथी साफ़ किया और मेथी की सब्ज़ी बनाई, फिर जो लेफ़्ट ओवर मेथी था उसका मैंने डो बना के रैप करके रात को रख लिया था, ताकि सुबह चेक के टिफ़िन में काम आए। मैं चेक को स्कूल बिना नहलाए नहीं भेजती हूँ, वो हमेशा स्कूल नहा के जाती है, क्योंकि आई बिलीव कि जब हम स्कूल में जा रहे हैं, ऑफिस जा रहे हैं
हमें एक्टिव रहना बहुत ज़रूरी है और नहाने से एक अलग ही सेटिस्फैक्शन मिलता है। और अगर बचपन में जैसी आदत डालो तो बच्चे वैसी आदत उनके साथ रहती है, राइट। तो इसके लिए मुझे खुद अच्छा नहीं लगता, तो मैं चाहती हूँ चहक भी नहा के जाए, जबकि यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ठंडा रहता है और स्कूल जाने के बाद भी बच्चे खेलते हैं। ऐसा नहीं है कि उनको पैक होके जाना है और क्लास में बैठे रहना है। इनको 15 मिनट स्टार्टिंग में स्नो में खेलने देते हैं ताकि वो लोग फ्रेश हो जाए, थोड़ा बॉडी उनकी एक्टिव हो जाए और ठंडी का जो फील है वो लोग अडेप्ट कर सके, इसीलिए इन लोगों को खेलने देते हैं। हम जैसे बड़े लोग तो 5-10 मिनट भी स्नो में नहीं खेल सकते, और वो भी इतना विंडी होता है यहाँ वेदर। बट चहक की क्लास में ऐसा है कि उनकी टीचर्स उनको लास्ट ईयर भी वो खेलती थी और इस साल भी वो लोग खेल रहे हैं, और बच्चों को बिल्कुल ठंडी नहीं लगती। आपने मेरे थोड़े बहुत क्लिप्स देखे रहेंगे कि बच्चे स्नो कितना एंजॉय करते हैं, बल्कि उनको खींच खींच के लाना पड़ता है स्नो से बाहर। मेरा ब्रेकफास्ट रेडी हो जाएगा तो मैं चहक को भी उठा दूँगी। चहक के स्कूल में वो अपने गिफ्ट्स लेके जाएगी अपने फ्रेंड्स के लिए, और उसे भी मिलेंगे। मैं आपको कल दिखाऊँगी। कहीं जाते हैं घूमने के लिए, बट यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा हम डिनर पर ही जा सकते हैं, बाहर जाने का कोई मतलब नहीं है। सो डिनर एंजॉय करेंगे कल कोई अच्छे रेस्टोरेंट में नियर बाय, ताकि क्योंकि नेक्स्ट डे स्कूल भी है, तो सब कुछ टाइम पे करना पड़ता है। तो या दिस इज़ द अपडेट। सो गाइस, मैं घर पे ऐसे ही रहती हूँ, लाउंज वेयर या हितेश के लूज टी शर्ट्स पहन के, सो डू नॉट जज। एंड मुझे घर पे कंफर्टेबल रहना पसंद है। आई कैन नॉट ड्रेस अप एवरी टाइम फॉर द कैमरा, सो मैं व्लॉग में एज रियल रहने की कोशिश करती हूँ। दैट्स माई वे ऑफ लिविंग। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो व्लॉगिंग करने के लिए भी रेडी होते हैं, बट आई प्रेफर कि मैं जैसी हूँ मैं वैसी रहूँ। इनफैक्ट अभी आई एम जस्ट आउट ऑफ द बेड, फ्रेशन अप होके कैमरा ऑन किया है। सो या दिस इज हितेश टी शर्ट, क्योंकि रात को कभी कभी ऐसा मन करता है कि लूज टी शर्ट पहनने का। सो मैं कभी ऐसे नॉर्मल व्लॉगिंग के लिए मैं रेडी नहीं होती हूँ। मॉर्निंग का टाइम पे ऐसी पफी फेस, पफी आईज होती है बहुत सारे लोगों की। नाउअडेज मैंने देखा है कि लोग जो कैमरे पे दिखता है बस उसी को देख के जज करने लगते हैं। होप के थोड़ा बहुत लोग भी समझे कि एवरी टाइम घर पे आप रेडी होके नहीं रह सकते हैं, एवरी टाइम आप ड्रेसिंग अप होके नहीं रह सकते हैं। एंड मुझे वैसे भी बहुत आई एम लेजी फॉर दैट, आई कैन नॉट ड्रेस अप एवरी टाइम। सो जब मैं बाहर जाती हूँ मैं तभी ड्रेसअप होके जाती हूँ। मैंने बहुत बार सोचा है कि मैं चहक का स्कूल जाते हुए मॉर्निंग रूटीन शूट करूँगी, बट ऑनेस्टली सुबह इतनी हड़बड़ी मची रहती है, इतना लेट होता है हमें स्कूल जाने के लिए। आई डोंट नो कि नो मैटर कितना भी हम जल्दी उठे, जल्दी प्रिपरेशन करें, बट बच्चा अलग अलग मूड से उठता है। लाइक हमेशा वो खुश नहीं होती है स्कूल जाने के लिए। नहाने तक की देरी है, जब तक उसको बेड से निकालना, उसको फ्रेशन अप कराना, थोड़ा बहुत क्रैंकी हो जाती है कभी कभार, बट बाद में नॉर्मल हो जाती है। मैं बना रही हूँ चाय, मेथी के पराठे हो गए रेडी। मैं डाल रही हूँ इलायची, और मैं एंड में क्या करूँगी ना, ये जैगरी पाउडर है जो मैंने कनाडा में ही लिया था। ये मैंने जिंजर थोड़ा ग्रेट कर लिया है। यहाँ पे ना अदरक इतना अच्छा नहीं मिलता है। लाइक जो इंडियन स्टोर है वहाँ पे इंडियन वाला जिंजर मिलता है जो थोड़ा सा ड्राई होता है। थोड़ा सा भी डालने में कितना स्वाद आता है ना अदरक में। तो मैंने एक चीज़ नोटिस किया कि यहाँ पे जो मैं अदरक लाती हूँ ना सुपर स्टोर से, कैनेडियन सुपर स्टोर से, तो वहाँ पे थोड़ा सा बहुत जूसी होता है वो अदरक, बट उतना स्वाद नहीं आता। लाइक बहुत डालना पड़ता है, ज़्यादा डालना पड़ता है चाय में या किसी भी रेसिपी में। अदरवाइज़ इंडिया में ऐसा था कि इंडिया का जो अदरक था ना वो बहुत स्ट्रॉन्ग फ्लेवर देता था। सो जिसने मेरा व्लॉग नहीं देखा प्रीवियस वाला, मैंने ये वाला पॉट ट्रांसपेरेंट है कांच का, ये मैंने लिया था टेमू से। तो टेमू एक चाइनीज़ ब्रांड है, लीड है। देखो मैंने इसमें जैगरी पाउडर डाल दिया है। अब मैं चाय डालूंगी और फिर मिक्स कर लेंगे। चाय में डायरेक्टली मत डालना वरना वो फट जाएगा चाय या फिर अच्छा टेस्ट नहीं देगा। तो एंड में डालना है इस तरीके से। सो ये है मेथी के पराठे, दही। अभी आने वाली है चहक की फ्रेंड, तो आज मैंने बनाया है। इसमें मैं अभी ऊपर से डालूंगी मोज़रेला चीज़
यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ब्लांच किया है ब्रोकली, इसको भी मैं थोड़ा सॉल्ट एंड पेपर डाल के सर्व करूँगी। ओवन में भी मैंने कुछ बेक करने के लिए रखा है, तो जैसे ही इन लोग आएंगे थोड़ा सा खेलेंगे, थोड़ा खाएंगे। ये है नेक्स्ट डे का क्लिप जब मैं चहक को लेने गई थी। सो गाइज़, ये लोग जो थाईलैंड के हमारे फ्रेंड्स हैं ना, इनको जिंजर वाली चाय बहुत पसंद है, क्योंकि इनके यहाँ ऐसी होती नहीं है, इसीलिए मैंने उसको चाय पिलाया तो उसने बहुत इन्जॉय किया चाय। सो यहाँ हम देख सकते हैं कि बच्चे कितना खेल रहे हैं स्नो में। आफ्टर स्कूल या बिफोर स्कूल ये लोग बहुत स्नो में खेलते हैं। मैं चेक को सुबह नहीं अलाउ करती, बट ये था वैलेंटाइन का डे जब हम चेक को घर ला रहे थे। ऐसे छोटे छोटे हम पैकेट्स बना के देते हैं बच्चों को। अपनी मर्ज़ी है, कोई ऐसे ज़बरदस्ती नहीं कि आपको देना ही देना है, बट आप दोगे तो बच्चे को अच्छा लगता है। जैसे चहक ने उसके फ्रेंड्स को दिया, वैसे ही उसके फ्रेंड्स ने भी उसे दिया है। तो ऐसे टीचर्स है ना, ये एनवेलप बना के रखते हैं। 28 बच्चे हैं तो 28 पेपर के ऐसे टीचर ने बना के रखे हैं। तरीके से लोग बहुत ही प्यार से वैलेंटाइन सेलिब्रेट करते हैं। तो बचपन से इनको स्कूल में सिखाते हैं कि वैलेंटाइन इट्स नॉट ओनली अबाउट लवर्स, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड और हस्बैंड वाइफ, यू कैन इवन सेलिब्रेट विथ योर फ्रेंड्स। सो इट्स अ नाइस कॉन्सेप्ट, अच्छा लगा। और बच्चे भी खुश हो जाते हैं, बहुत एक्साइटेड होते हैं अपने छोटे छोटे गिफ्ट्स देख के। ननू, आज आपने क्या किया स्कूल में? आज आपने क्या किया स्कूल में? पहले Show me your gift. Wow, it's so cool. Very cool. You're looking so cute. Oh, it's nice. This is not real. I know that's not real, but it looks so cool. Yes. And this is a band. This is a sticker. Yeah, but don't remove now. Mommy. See, you always save the day. So cute. ये है इसके गिफ्ट्स। गाइस, हम हो गए रेडी, तो अभी हम जा रहे हैं क्विक डिनर के लिए और ज़्यादा टाइम नहीं है फ़िलहाल। नॉर्मल सा मैंने एक ड्रेस पहन लिया है, मैं पिक्चर्स डाल दूँगी। और कुछ नहीं, बस कान में छोटे से इयररिंग्स पहना है डैंगलिंग। ये लॉन्ग वीकेंड है क्योंकि मंडे को है फैमिली डे, तो यहाँ पे स्कूल ऑफिसेस में छुट्टी होती है फैमिली डे सेलिब्रेट करने के लिए। हम हो गए ऑलरेडी लेट और हितेश नीचे वेट कर रहे, कॉल पे कॉल किए जा रहे हैं, तो मैं मिलती हूँ आपको नीचे जाके। इनको आज स्कूल में रेड कलर का ड्रेस बोला था पहनने, एनी ड्रेस और टी शर्ट, नॉट कंपलसरी, बट अच्छा लगता है अगर बोला है तो ड्रेस कोड फॉलो करने में। वी रीच्ड, आज हम आए हैं डेनिस में। इट्स क्वाइट पॉपुलर रेस्टोरेंट हियर। भी चेन है तो आई एम नॉट श्योर, बट लंदन में एक ही है और दूसरे सिटीज़ में इनका चेन है। और हम पहले आए हैं तो फूड इज़ गुड हियर। लास्ट ईयर मैंने बहुत ही अच्छा रेड कलर का सैटिन ड्रेस पहना था, बट ऑनेस्टली इस बार पता नहीं मेरा मन ही नहीं था। बट हमने बहुत ही अच्छा सिंपल सा कोजी डिनर एंजॉय किया। दिस इज मैकरोनी विद चीज़। I love macaroni. ये था हमारा सिंपल सा वैलेंटाइन सेलिब्रेशन गाइस। ये था हमारा डिनर डेट फैमिली का, और विंटर में से ज़्यादा हम कुछ नहीं कर सकते। सो वी एंजॉयड आवर डिनर। डिनर करके एंड डिनर वाज क्वाइट सिंपल। सो ये था हमारा सिंपल सा वैलेंटाइन सेलिब्रेशन विद फैमिली। और चहक का स्कूल का भी मैंने आपको बता दिया, यहाँ पे बहुत ही नॉर्मल है स्कूल में सेलिब्रेट करना। सो मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में गाइस। तब तक के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिए, लाइक एंड शेयर कीजिएगा। आई होप आपको ये सिंपल सा फैमिली व्लॉग पसंद आया होगा। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट व्लॉग में। बाय बाय, टेक केयर।